सलाम अलैकुम दोस्तों। और ये हमारी मुर्गी को ये कितने दिनों में बच्चे निकालेगी? ये बेटा अभी रख रहे हैं। सूरज इसके अंदर रखो सूरज। अभी इसको रख रहे हैं ना अपन। ये तकरीबन 21 दिन के बाद जो है वो इसके अंदर से बच्चे निकलेंगे। ठीक है, 21 दिन। आज क्या तारीख है? आज 4 तारीख है। 4 तारीख है। तकरीबन 17, 21, 25 तारीख तक, तकरीबन 25 मार्च तक जो है ना इसके अंदर से बच्चे निकलेंगे। और कितने अंडे हैं सूरज? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 हो गए। 15 16 17 18 19 20 21 अंडे हैं, 21 दिन हैं। ठीक है। और सूरज अभी रख दिए अंडे सूरज ने। तकरीबन 21 दिन के बाद 25 मार्च को ये इसमें से इंशाल्लाह बच्चे निकलेंगे। और ये कितने थे? 21 अंडे। तो 21 अंडे इंशाल्लाह 21 के 21 बच्चे निकलेंगे। तो कोई कमी पेशी कोई ख़राब हो जाता है आगे पीछे तो वो अलग बात है, लेकिन इसमें से 21 निकलेंगे। तो अभी आज का क्या तारीख है? चौक लेके आना। कोयला ले आओ, उधर से कोयला ले आओ। ये लो कोयला। आज क्या 4 तारीख? पक्की बात है 4 तारीख है? हैं, पक्की बात है, झूठ नहीं बोलना। आज 4 तारीख, 4 3 4 3 तारीख, 4 बन रही है इसके अंदर वीडियो। 4 3 तीसरे महीने की 4थी तारीख है इंशाल्लाह। फिर 21 दिन के बाद फिर दिखाएंगे आपको। ठीक है, जब तक अल्लाह हाफिज़।